फ्रेंड्स, मैं आर्यन आपका क्लासरूम वाला में स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज 16 अप्रैल है। आज से 167 साल पहले 16 अप्रैल 1853 को देश की पहली पैसेंजर ट्रेन बम्बई और थाने के बीच चली थी। इंडियन रेलवे एशिया का दूसरा और विश्व का चौथा सबसे बड़ा रेल नेटवर्क है। यह 13 लाख से अधिक कर्मचारी नियुक्त हैं। भारत में पहली पैसेंजर ट्रेन से संबंधित फैक्ट्स जानने के लिए कृपया पूरा वीडियो देखें। 1 अगस्त 1849 को ब्रिटिश संसद के एक अधिनियम द्वारा बम्बई में ग्रेट इंडिया पेनिनसुलर रेलवे की स्थापना की गई। इसे अब सेंट्रल रेलवे के नाम से जाना जाता है। 16 अप्रैल 1853 को ग्रेट इंडिया पेनिनसुलर रेलवे की पहली रेलगाड़ी बम्बई के बोरी बंदर स्टेशन पर रवाना होने के लिए खड़ी थी। बोरी बंदर रेलवे स्टेशन को अब छत्रपति शिवाजी टर्मिनस के नाम से जाना जाता है। इस ट्रेन में 14 कोच थे। ट्रेन को चलाने के लिए 3 स्टीम इंजन थे, जिन्हें साहिब, सिंध और सुल्तान के नाम दिए गए थे। ट्रेन के इंजनों का निर्माण इंग्लैंड में हुआ था। यह ट्रेन बोरी बंदर स्टेशन से 3:35 पर रवाना हुई और लगभग 4:45 पर थाने पहुंची। ट्रेन की स्पीड 35 किलोमीटर/आवर थी और ट्रेन ने 15 मिनट का ब्रेक भी लिया था। थाने में इसका भव्य स्वागत हुआ। इस ट्रेन ने लगभग 34 किलोमीटर की यात्रा की थी। प्रथम पैसेंजर ट्रेन में 400 यात्रियों ने सवारी की। 1853 में बम्बई से ठाणे का फर्स्ट क्लास रेलवे किराया था 2 रुपये 10 आना। सेकेंड क्लास का किराया था 1 रुपये 1 आना। थर्ड क्लास का किराया था 5 आना 3 पैसे। थर्ड क्लास में 1 मील का किराया 3 पैसे था। भारतीय इतिहास की रेलवे की प्रथम यात्रा के शुभारंभ दिवस पर छुट्टी घोषित हुई थी। तो फिर मिलेंगे एक नए डिस्कशन के साथ। प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब। टेक केयर। गुड बाय।